एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर बड़ खबर सामना को आसी 24 घंटे यही सब जिले में प्रबल वर्षिब पाणीपाग विभाग पक्षर सतर्क सूचना। तेबे सूचना अनुसार ता पूर्व भिडियो को गोटे लाइक करूँ, सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करूँ, जहाँफल जेकोसी नुआ नुआ अपडेट आपण मैंने आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम पाइपर। डेरी नक चलतु खबर पर नजर पकाइबा। राज्य में सक्रिय रही कालबैशाखी वर्षा, यार प्रभाव 6 जिले में वर्षा लगी रही। 22 तारीख पर्यंत पागर नाई परिवर्तन। वर्तमान राज्य उपर दुईटी ट्रफलाइन बा निम्नचाप रेखा सक्रिय रही, फल वर्षा होउछि। आगामी 3 दिन हालुकारु मध्यम धरण वर्षा अधिकांश स्थान रे हेबो। बिजुली घड़घड़ी सहित पवनर बेग घंटा प्रति 60 ରୁ 70 किलोमीटर बहिबार संभावना रही। कालबैशाखी वर्षा और पवन जोगु ताती कमिछि। भुवनेश्वर कटक समेत उपकूल ओडिशा रे तापमात्रा ह्रास पाइछि। गतकाली संध्यार विभिन्न स्थान में वर्षा लगी रही। अपराह्न 5टा बेलू हठात आकाश में मेघ घटी आसीथिला। एहार परे ठंडा पवन सह झिपिझिपि वर्षा आरंभ होइथिला। कालबैशाखी पई राज्यर अधिकारु अधिक जिला को येलो वार्निंग जारी कराई। से जिला गुड़क मध्य बालेश्वर, कंधमाल, रायगड़, गंजाम, गजपति, नवरंगपुर, कलाहांडी, केन्दुझर एवं कोरापुट जिलार किछि अंश प्रभावित होबार संभावना रही, जहां नहीं यही सब जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कराई। 2 दिन पर 2 ରୁ 3 डिग्री तापमात्रा बढ़िबो बोली पाणीपाग केन्द्र आकलन करिछि। एही भली पाणीपागर अपडेट पाए चैनल को सब्सक्राइब करंतु।